लेकिन तुम मुझसे ये क्यों करवाना चाहते हो? मिसेस सॉन्ग क्यों? चौबी की बात का अफसोस है मुझे मारना चाहते हो ना? तो रुक क्यों गए? यहां सिर्फ हम दोनों हैं, लेकिन मुझे मारने के बाद भी यहां कुछ नहीं बदलेगा। मेरी जगह कोई और ले लेगा और कल की गेम होकर रहेगी। प्लेयर 456। आज भी लोगों पर भरोसा करते हो?